everyone. This is Guinea Asia, and since you all had questions about acupressure points, I have my acupressurist Vishwanath here. Uh, he is going to show us some of the points. I'm sorry, this is very impromptu since he's suddenly come, so I can't take your questions, but I'll try and cover up as much as possible. तो विश्वनाथ अपने बारे में बताओ, कब से कर रहे हो एक्यूप्रेशर? हाँ नमस्कार सर। मैं जोर से कम से बोलो। कम 13-14 साल हो गया मैं ये लाइन में हूँ। पहले मैं होटल में जॉब करता था, तो होटल बंद होने के बाद फिर मैंने खुद का ही फ्रीलांसिंग शुरू किया। तो मैं अभी 13-14 साल से ये काम कर रहा हूँ फ्रीलांसिंग। Foot reflexology, sujok therapy, acupressure, and acupressure massage. That's what he does. Now, I've already shared the points for headache, and I've shared the points for low back pain. I think कौन सा शेयर किया था मैंने? दो, एक बैक पेन का, एक हेडेक का, एक हेडेक का, और एक और शेयर किया था। एनीवे, तो कोविड के हिसाब से सर्दी खांसी और जैसे चेस्ट में लंग्स में पानी भर जाना वगैरह, तो वो जैसे लोगों को प्रॉब्लम होती है, तो उसके लिए पॉइंट्स बताओ सर्दी खांसी के। आई जस्ट टेक दिस फॉरवर्ड सो यू ऑल कैन हियर बोथ ऑफ अस क्लियरली। सर्दी खांसी के पॉइंट्स क्या हैं? सर्दी खांसी के लिए एक टाइप की जो वायरल है सर्दी खांसी, वो जो सबको होती ही रहती है, हाँ। कोई ये नहीं घबराने की लेकिन- बात नहीं रहता। मगर सर्दी खांसी साइनस के थोड़ा नजदीक लाके बताओ। ये जो फिंगर के जो टिप्स है ऊपर वाले, हाँ हाँ ये जो टिप्स है फिंगर्स के, ये सब हाँ चारों उंगली के, हाँ। ये पूरा जो नाखून के नीचे वाला पोर्शन, एक मिनट, यहाँ नजर नहीं आ रहा। उसको पेंसिल लेके खाली ऊपर से एक मिनट ऐसे दिखाओ, वो नजर दिखेगा नहीं। हाँ पेंसिल लेके सिर्फ ये करना है बस। हाँ, और लेकिन- पीछे सपोर्ट रखो, क्योंकि नाखून किसके नाखून बड़े रहते हैं, तो कभी प्रॉब्लम होगा तो उसमें नजर नहीं आ रहा। सो मैं बताती हूँ। सो व्हाट यू हैव टू डू इज यू हैव टू सपोर्ट द नेल हियर एंड टेक अ पेंसिल एंड टॉप roll it here on this fingertip, just the tip area, but be very careful that you don't do this. So you have to support this well and do this on all the fingertips. यस से और वहां दिखना चाहिए। हाँ ये आओ आओ। चारों फिंगर को करना है, चारों मतलब 8 फिंगर को करना है। हाँ। लेफ्ट हैंड के भी पैर के, पैर के नहीं, सिर्फ उंगली हैंड के, सिर्फ हैंड के, हैंड्स के Okay. 8 उंगली करना तो है। ये साइनस और कोल्ड के लिए है। कोल्ड के, ये सिर्फ साइनस के लिए। और हाँ। कोल्ड के लिए कोल्ड सर्दी जुकाम वगैरह हो गया, समझो आपकी ब्रोंकेट, बाकी कौन सा प्रॉब्लम है, चेस्ट की, लंग्स का वो कुछ प्रॉब्लम है, तो ये सब ये तुम जो सिर्फ एरिया पॉइंट्स है, बताओ। दिस एरिया, ये जो एरिया है, ये ऐसे पूरा- प्रेस करना है। ये ऐसे प्रेस करना है आपको, ये ऐसे। तो जिधर जहाँ पे पेन मिलेगा आपको, वो आओ। परफेक्ट है, ये परफेक्ट पॉइंट है उनका। हाँ तो इससे आपका ये कोविड के लिए भी बहुत बेटर है। अभी जो चल रहा है ये कोविड हाँ। का सीरीज में, ये भी हाँ। आप रोज करोगे अपने हाथ से। So up ये below और ये जो and portion- above the heart line, और ये जो लाइन heart है, line, हाँ, ये जो लाइन है, lifeline, ये जो कोलेस्ट्रॉल ऐसे जो लाइन है, उसके अंदर का पूरा हिस्सा आपको प्रेस करना है। ये Mound of अपने- Venus. हाँ, ये आपके गले के लिए, सबके लिए अच्छा है। जो भी कोविड का ये चालू है अभी, ये महामारी, उसके लिए गले के लिए। हाँ, ये गले के लिए, तो उससे भी आपको आराम मिल सकता है। उसके लिए देखो, हाँ, ये पूरा पोर्शन आपको थंपिंग करना है। okay, पूरा। so thumb walking करना this portion basically you do this है। हाँ बराबर। like this, और ये and this portion inside your lifeline, so this mound of Venus, you do this, हाँ परफेक्ट, पूरा एकदम। you press this whole thing. जहाँ पेन मिलेगा उधर थोड़ा सा pressure So बढ़ा wherever you feel pain is, that means if you feel pain,
that means there is an issue, so that portion, that particular point you press more. और कोई है सर्दी जुकाम खांसी के लिए और कोई पॉइंट? इतना ही, ये बस इतना ही आप दबाओ बस। ये और ये परफेक्ट पॉइंट। पैर में कोई पॉइंट है? पैर में भी है पॉइंट्स। हाँ। ऐसा ना पैर दिखना चाहिए ना? हाँ, ये क्या दिख रहा है देखो। हाँ हाँ, ये पैर का, ये आपका पूरा चेस्ट है, ये हाँ। जो लेके ये जो That's your chest. your अंगूठा का, lungs. ये देखो हाँ हाँ, अंगूठे से लेके ये जो पूरा पोर्शन है, ये आपका चेस्ट है। हाँ। यहाँ से लंग्स आ गए, आपका पूरा लंग्स आ गया। हाँ। और ये उंगली के बराबर नीचे, लेफ्ट पैर के पीछे, ये उंगली के बराबर नीचे एक उंगली छोड़ के यहाँ पे आपका हार्ट है। Heart. तो हार्ट है, तो आपका पूरा जब आप ये दबाते हो पूरा ऐसा ऐसा करके, तो पूरा आपका हार्ट को भी प्रेशर जाता है, हार्ट भी आपका एक्टिवेट होता है और लंग्स भी एक्टिवेट होते हैं, और कोई तकलीफ नहीं। और दूसरा ये आपका गला है, अच्छा, थ्रोट का, That's your ये throat. पूरा थ्रोट है आपका यहाँ पे। हाँ। तो ये पूरा पोर्शन आप अंगूठे से ऐसा प्रेस करते जाओगे, ये ऐसा, तो फिर गले में आराम मिलेगा, कोई भी तकलीफ रहेगा गले का। तो ये लेफ्ट में करना है, right दोनों में दोनों करना है, दोनों पैर में दोनों करना इसमें दोनों पैर में करना है हाँ। आपको। हाँ। और एसिडिटी गैस का है? वो तो हो गया। हो गया ना, वो तो हो गया। और कॉन्स्टिपेशन का बोला था ना, हाँ, कॉन्स्टिपेशन। एक मिनट, पहले मैं ये सेव पहले कर ये लूँ। save कर। So this was acupressure points specifically for cold and cough. I'm going to upload short videos separately so that it's easier for you all to watch. Meanwhile, I'm a numerologist and tarot card reader, and if you wish to subscribe to my channel, as I keep introducing healers and lawyers and doctors and things for health benefits, you're welcome to subscribe. My ID is guineanaja.com. That's my website, and my ID on YouTube is guineanaja.